हेलो गाइस, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब लोग? ये देखिए आज हमारे पास क्या आया है। ये तो एक प्यारा सा हाउस और साथ में इसके एक कार भी है। वाओ, ये हाउस और कार कितने ज्यादा प्यारे हैं। चलें आज हम लोग इनकी वीडियो बनाते हैं और हम देखते हैं। यहाँ पे इनको लकड़ियों की जरूरत है क्योंकि लकड़ियाँ सर्दी में इनको आग जलाएंगे ये, लेकिन इनके पास लकड़ियाँ नहीं है और हमें बहुत ही ज्यादा दूर से लकड़ियाँ मिली हैं। अब हम लोग इतने दूर से कैसे लेकर आएंगे? ये तो एक पहाड़ी के ऊपर कार है। चले हम लोग नीचे लेके जाते हैं इस कार को और फिर लकड़ियां लेकर आते हैं। चले हम लोग ट्राई करके देखते हैं। ये देखें अभी हम लोग अपनी कार को नीचे लेकर जा रहे हैं और जाके वहां से लकड़ियां लेकर आएंगे। ये देखें, ओह माय गॉड, ये कार तो बहुत ज्यादा धीरे धीरे से चल रही है। ये क्या कर रही है? ऐसा ना हो इसका एक्सीडेंट हो जाए। चलो बच्चों देखते हैं कि ये लकड़ियों, ओह माय गॉड, ये तो लकड़ियों के पास पहुंच चुकी है। वाओ, इट्स अ स्ट्रॉन्ग कार। ये तो बहुत ज्यादा अच्छी वाली कार है। ऐसी कार हम भी बाय करेंगे। वो अभी हम लोग लकड़ियां लेते हैं और कार के अंदर रखते हैं और फिर जाके हम लोग इनको जला देते हैं। ये देखें अभी हमने लकड़ियां इसके अंदर रखना शुरू कर दी हैं और अभी हम लोग सब लकड़ियां यहाँ से लेकर जाएंगे और जाकर हम लोग आग जलाएंगे। ओके, अभी हम लोगों ने जाकर आग जलानी है और फिर हमने खुद को गर्म करना है। ये देखें हमने आस्ता आस्ता ये सारी लकड़ियां गाड़ी के अंदर डाल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे कोई और भी लकड़ियां लेकर जा सकता है। ये देखें हमने आधे से ज्यादा लकड़ियों को कार में डाल दिया है और अभी हम लोग वापस जाएंगे अपने घर में और फिर वहां पर जाके आग जलाएंगे। वाह, ये देखें, ये हम लोग फ्रंट से होकर देखते हैं लकड़ियां। ये देखें हमने लकड़ियां सब डाल दी हैं कार में और अभी हम लोग वापसी भी जाएंगे। पहले ये दो थोड़ी सी लकड़ियां हैं, इनको हम लोग इधर ही छोड़ देते हैं और अभी हम लोग टर्न लेते हैं, अपनी गाड़ी को घुमाते हैं और घर की तरफ चलते हैं। अभी ये देखें हमने अपनी कार को घुमा लिया और अभी हम लोग यहाँ से अपने घर की तरफ जा रहे हैं। बट ये बहुत ज्यादा बुलंदी पे हमारा घर है। ऐसा ना हो कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाए और फिर हमारी गाड़ी टूट जाए। चले हम लोग लेकर चलते हैं इसे आस्ता आस्ता से यहाँ से। ये देखें बस हम लोग पहुंचने ही वाले हैं घर में अपने। और ये देखें अभी हम लोग ये घर के बिल्कुल पास पहुंच चुके हैं। ओ ये देखें हम लोग पहुंच चुके हैं अपने घर। वाओ, ये तो बहुत ज्यादा अच्छी कार है, इसमें एक्सीडेंट से भी नहीं हुआ और ये माउंटेन के ऊपर भी एकदम चढ़ गई है। ओह माय गॉड, चले अभी हम लोग इससे लकड़ियां निकालते हैं। ऐसा ना हो कि ये लकड़ियों की वजह से कार खराब हो जाए। इस घर में हम लोग लकड़ियां रख देते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा सुंदर सा घर है और इसको भी हम लोग खराब नहीं करते और अपनी कार को भी हम लोग अपनी खराब नहीं करेंगे। हम अपनी चीजों की बहुत ज्यादा ही केयर करेंगे। अभी हम लोग आग जलाएंगे और फिर आग जलाकर तो हम अपने हाथ पाँव को गर्म करेंगे। वो देखिए एक लकड़ी बच गई है बट ये नहीं निकल रही, इसलिए इसको हम लोग छोड़ देते हैं। अभी हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे और आग जलाएंगे। जब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। टाटा, बाय बाय, टेक केयर, टुडल्स।